ठंडा ठंडा हवा लग रहा है भैया। आप कहाँ से हैं? ओ भैया धनबाद से चढ़े हैं और हम बोकारो से चढ़े हैं। तो अभी हम लोग, आपको कहाँ जाना है? विशाखापट्टनम। और मुझे जाना है कोयम। तो आज सुबह हो चुकी है और अब ब्रश नहीं किए थे, तो लकड़ी के दांतों तोड़कर ब्रश कर रहे हैं। और टाइम बहुत ज़्यादा आंध्र प्रदेश में है, लेकिन आंध्र प्रदेश में मेरा ये बैठे हुए ये खाना खाने में मस्त है। आपको कहाँ जाना है भैया? ये विजयवाड़ा जाएंगे और हम जाएंगे कोयम्बटूर। तो अभी शाम तक पार्टनर बन के रहेंगे, फिर शाम से अकेला, फिर देखते हैं कौन आएगा। तब तक के लिए बाय। और अभी चलते हैं हम खाना खाना, फिर खाना खा के मिलते हैं। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। तो फाइनली हम पहुंच चुके हैं कोयम्बटूर में। और इधर देखिए अपना बैग है, बाकी मैं अपना केबिन से सारा सामान ले चुका हूँ। तो थोड़ी ही देर में मेरी ट्रेन रुकने वाली है और फिर हम यहाँ से निकल के स्टेशन पे जाएँ कि A1 क्लास AC में इतना सुविधा रहता है, सारी सुविधाएँ थी, कोई भी किसी तरह का प्रॉब्लम नहीं था आने में मुझे। तो गाइस फाइनली हम कोयम्बटूर में पहुँच चुके हैं। मेरा सामान
बैग है और लेकर हम जाएंगे मेरा फ्रेंड सारा रिसीव करने के लिए। और ये मेरा ट्रेन, यहाँ से हम बाहर निकलेंगे, ये बाहर निकलने का रास्ता है। देखिए फाइनली हम